हर टाइल गलत नहीं होती, लगाने का तरीका गलत होता है। अक्सर लोग कहते हैं कि टाइल सीधी नहीं लगी या फिटिंग खराब है, लेकिन असली बात ये होती है कि बेस लेवलिंग ठीक नहीं होती। अगर सतह ही अनइवन हो तो चाहे सबसे महंगी टाइल लगा लो, वो खराब ही लगेगी। इसलिए हमेशा फिटिंग से पहले सतह को चेक करो, लेवल लगाओ, स्लोप देखो और सीमेंट मिक्सचर को बराबर फैलाओ। टाइल तभी परफेक्ट लगेगी जब बेस सॉलिड और स्ट्रेट होगा। और हाँ, टाइल का डिजाइन तभी चमकता है जब लगाने वाला ध्यान और सब्र से काम करे। तो याद रखो, टाइल नहीं लगाने का